Okay, student, question number 22. Who will answer me? And who will explain what does the question want to be explained? If n is equal to p, n is equal to p, and already we have x and z. The order of x and z are here given. See. Here is the matrix X and order of X is 2 by n and order of Z is 2 by P. These two matrices X and Z, the order of X is 2 by n and of order of Z is 2 by P. And on the basis of these two given order, we have to find what is the value for 7x minus 5z. X ka order kya hai? 2 by n. Aur z ka order kya hai? 2 by p. Answer 2 by n. Answer kya hona chahiye? 2 by n. Kyun hona chahiye? Kyunki n aur p equal hai. N aur p equal hai. तो जब इक्वल होगा तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, 2 बाई एन होना चाहिए या एन पी एन क्या होना चाहिए बताओ? 2 बाई एन. आपका आंसर होना चाहिए या तो 2 बाई एन और 2 बाई पी. तो ये दोनों ऑर्डर आपका सही हो सकता था, बट ऑप्शंस में हमारे पास एक अकेले 2 बाई एन है, तो यही हम करेंगे. चलिए, वेरी गुड. ओके, नाउ going ahead, transpose of matrix. What do you mean by this transpose of matrix? We have discussed in a very short little words ki what do you mean by transpose of matrix. Tell me, transpose of matrix mein replacing the matrix obtained by row to column. Correct, row to column. Or you can say Aij to Aji. And if the matrix order of the original matrix is m by n, then the after transposing the matrix is its order will be n by m. Okay, this means that if the element of the first row first column changes to first column first row. Okay, here what you will find in a square matrix, the element of the diagonal will not change. When you are transposing one matrix, then elements other than the diagonal in a square matrix will change. Okay, but elements of the diagonal matrix in a square matrix will not change. Yeah, its order will be changed only if the matrix is not a square. But if the matrix is a square, then its order will not change because the square matrix has m by m or n by n order. Clear? Now, we are just making one transpose, and again if we are transposing the same transposed matrix, we will get the original one. Got it? How this will be proved? Tell me. If one matrix is given, suppose we are writing a matrix, let's see, 2 1 2 5 3 0 1 2. This is the order of 2 by 4. Let's name it A matrix. What will be the value of A dash? Now tell me the element of the first column, please. 2 1 2 5. And the second column? 3 0 1 2. Okay, so its order is 4 by 2. Again, if we are making transpose of A dash 2 dash, what will be its result?
2, 3, 1, 0, 2, 1, 5, 2. So we observe that A transpose transpose is equal to original A. Okay. So simply you can say this is the very first property of transpose, and you can say that this can be easily verified. Here, K is any scalar and multiplied to a matrix means the whole element, all the elements will be multiplied by K and making its transpose, or you can directly product with the scalar to the transpose of the matrix, the result will remain same. Okay, it can also easily be seen. See here, let's, there is a matrix A, already we have written here A, okay, and here it is K A whole complement. It means all the element will be multiplied with K and making its transpose. So what will you get? 2K, 1K, 2K, 5K, 3K, 0, K and 2K. This is the result of KA transpose. But if you multiply K to the transpose of the matrix, and the transpose of the matrix is this, if you multiply this with K, then the result will be 2K, 3K, 1K, 2K, 5K, 2K and K. So what you will observe, this is equal to this, is it? So second property bhi jo hai aapki verify ho jayegi. तो ये बहुत ज़्यादा टेढ़ा नहीं है, मुझे नहीं लगता कि ये बहुत ज़्यादा टेढ़ा है. तो इसको चेक करने के लिए आपको चाहिए कि एक अपने मन से एग्जांपल लेना है. यू हैव टू टेक एनी एग्जांपल ऑफ ए बी एंड सम एंड देन आफ्टर डू ट्रांसपोज ऑफ द सम, और हियर सम ऑफ ट्रांसपोज ऑफ द गिवन टू मैट्रिसेस, यू विल ऑब्जर्व दैट द रिजल्ट विल बी इक्वल. क्लियर? हियर द ट्रांसपोज ऑफ द प्रोडक्ट ऑफ ए बी will be equal to the product of transpose of B and transpose of A. तो ये आप result को check कर सकते हैं, और मैं कहूँगा कि आपको जो result check करना है वो plus वाले में करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये multiply वाले में तो आप ज़रूर करके check करो. ठीक है? पर याद रखना, A B multiplication तभी possible है जब पहले का column और दूसरे के number of rows equal होंगे. Remember it. ठीक है? तो मैं चाहूंगा कि आप लोग ज्यादा बड़ा क्वेश्चन ना बनाओ, स्क्वायर मैट्रिक्स ले लो 2x2 ऑर्डर का और ये सॉल्व करो, बन जाएगा इजीली. चलिए अब ट्रांसपोज से रिलेटेड हम बात करेंगे मैट्रिसेस को, कैसे स्क्यू मैट्रिक्स और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होता है, सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक. ओके, सी, टेल मी व्हाट इज कॉल्ड सिमेट्रिक मैट्रिक्स, हु विल आंसर इट प्लीज. Okay, is there any restrictions of order is there or not? If there are any restriction of order or no restriction? No, sir. The matrix will be a square matrix. Always a square. Okay. Absolutely, because when you are making a transpose, the element of the diagonal will not change. Okay, so the element of diagonal will be constant, and element of diagonal only be found in a square matrix. If the matrix is not a square, you cannot identify easily diagonal matrix, or the element of diagonal is not defined. So there must be a square matrix. Clear? And one very important point is that when you are making any transpose, you will observe that in the symmetric matrix the element of the diagonal will remain same. Okay, it will not change.
whatever the elements in the diagonal, but in the transposition also there will be the same element. So very first point is that symmetric matrix, when the transpose of the matrix is equal to the given matrix, and skew symmetric means when the transpose of the matrix is negative to the original matrix. When the transpose of the matrix is negative to the original matrix. चलिए, I am giving you a question and आपको कुछ काम करना है. Here is A. छोटा सा एक नंबर देते हैं. बोलो आप लोग क्या नंबर लोगे, जल्दी बताओ. तो रो के नंबर बताओ, दो नंबर बताओ रो में, कोई भी नंबर लो. 1, 3, 4 एक ने बोला, लेकिन चलिए हम 1, 4 ले लेते हैं. दूसरे रो में बोलिए. 2, 3. बच्चों एक चीज ध्यान रखना है, आपकी कॉपी पे बना होना चाहिए. तो फटाफट आपको एक काम करना है, जल्दी से आप इसके ट्रांसपोज का रिजल्ट मुझे बताओ. मैं आपके सामने बना रहा हूं कि आपको ये क्लियर हो जाए. बोलो 1, 4, 2, 3. क्लियर है. अब आपको क्या करना है, देखिए ध्यान से. पी एक नाम ले रहा है मैट्रिक्स का, जिसका वैल्यू है 1/2 ए प्लस ट्रांसपोज ऑफ ए. इसको सॉल्व करके मुझे आंसर बताइए. मतलब आपको ए प्लस ए डैश करना तो है, और उसके बाद हाफ से डिवाइड भी करना है, हाफ से मल्टीप्लाई करना है. ये बताइए इसका रिजल्ट क्या होगा. अच्छा, 1 तो लिख दिया हमने, 3 कहाँ पे लिखे हैं, फर्स्ट रो में. अच्छा, तीनों जगह 3 होगा, मतलब कि हमें 3 लिखने में कोई परहेज नहीं करना चाहिए. चलो मुझे एक बात बताओ, क्या ये P सिमेट्रिक है या नहीं है. वेदर P इज सिमेट्रिक. यस सर, यस. तो आपको याद रखने के लिए एक चीज बता दूं मैं, कि P जो सिमेट्रिक है ना, अगर किसी भी मैट्रिक्स से आपको सिमेट्रिक मैट्रिक्स बनाना हो, तो वो मैट्रिक्स क्या हो जाएगा, P, एंड दैट इज इक्वल टू हाफ ऑफ ए प्लस ए डैश. क्लियर है बच्चों, ये सिमेट्रिक हो गया. अब मुझे इसका रिजल्ट आप बना करके दोगे, Q, दैट इज हाफ ऑफ ए माइनस ए डैश. बताइए क्या होगा, व्हाट विल बी इट्स रिजल्ट. बोलिए. अच्छा ये बताइए, 1 में कहाँ लिखूं, रो 1 में लिखूं या रो 2 में लिखूं. अब मुझे एक बात बताइए कि क्या Q skew symmetric है. क्या होता है skew symmetric, कौन बच्चा मुझे बताएगा क्या होता है skew symmetric. When the transpose of the matrix, the transpose of the matrix to cover to the negative of the matrix. क्लियर है, सही है, यही होगा. तो देखिए आप देखो, इसमें खास करके जो देखने वाली चीज है वो ये है कि ये डायगोनल का एलिमेंट क्या आ रहा है, जीरो. और जो एलिमेंट अदर देन डायगोनल है ना, सेम नहीं बोलना, जीरो बोलना यहाँ पे, ठीक है. और जो अदर देन डायगोनल एलिमेंट है ना, वो देखना सेम आ रहा है, पर साइन ओपोजिट है. साइन क्या है, ओपोजिट है. अब आपको एक और काम, अब एक और काम दे रहा हूं, मुझे आप बताओ व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ पी प्लस क्यू. अच्छा एक बात बताओ, क्या P प्लस क्यू ए के बराबर है. तो इसका मतलब मैं आपके सामने जो प्रैक्टिस करा रहा था वो ये बताना चाहता था कि व्हेन अ मैट्रिक्स इज गिवन एंड यू हैव बीन आस्क्ड कि राइट द मैट्रिक्स इन फॉर्म ऑफ सम ऑफ सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक, सम ऑफ सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक फॉर्म.
skew symmetric form. तो मुझे लगता है अब आपको दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से लिख सकते हो. नहीं, यू हैव नोन द फॉर्मूला कि हाउ टू राइट अ मैट्रिक्स इन द फॉर्म ऑफ सम ऑफ सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक. क्लियर है बच्चों? किसी को दिक्कत है मुझे एक बार आप टोकेंगे, पूछेंगे, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है. इससे छोटे क्वेश्चन दो नंबर के आते हैं. बोलिए. देखिए, सिमेट्रिक का मतलब होता है व्हेन यू transpose a matrix, the result will not change. See, P is the result of half of A plus transpose of A. Okay? And if the A is given, then its transpose will be, इसका हमने क्या किया? Transpose किया. तो ट्रांसपोज में क्या हुआ कि ये जो तुम्हारा फर्स्ट रो था 1 और 4, ये चेंज होकर के फर्स्ट कॉलम में बदल गया. क्लियर है बच्चों? और ये जो हमारा सेकेंड रो था, ये जो हमारा सेकेंड रो था, वो चेंज होकर के ये बदल गया सेकेंड कॉलम में. क्लियर है? तो इस तरीके से ये बदलाव आया है ट्रांसपोज में. ठीक है, जो रो था वो कॉलम में बदल गया, और जो कॉलम था आप समझ सकते हैं वो रो में चेंज हो गया. तो ये हो गया हमारा ट्रांसपोज. क्लियर है? और अब हमें दिखाना था दिस मैट्रिक्स इन द फॉर्म ऑफ सिमेट्रिक एंड सम ऑफ सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक. तो आप देखो, सिमेट्रिक कौन है, पी है या क्यू है? तो यहां पे जो है सिमेट्रिक जो है ना वो पी है, एंड स्क्यू सिमेट्रिक जो है ना वो कौन है? क्यू है. ठीक है? और यहां पे हम देख रहे हैं कि जो सम है ये जो आपका सम है वो क्या है, दोनों का सम यहां दिख रहा है. ठीक है ना? तो ये क्लियर है बच्चों? अब आप बताओ कि पहला तो लिमिटेशन ये हैव नोन कि देयर विल बी स्क्वायर मैट्रिक्स, और दूसरा अब आप ये किसी भी तरह से बना सकते हो. तो जिसको दिक्कत हो रही है ना, यू कैन टेक ए स्क्रीन शॉट ऑफ दिस स्क्रीन ना. और चलिए अब हम आते हैं इस क्वेश्चन को देखने के लिए. किसी को अभी भी दिक्कत है तो बोलिए, हम लोग पीछे जा सकते हैं. प्लीज सर, ए सिमेट्रिक नहीं था ना? ए कहाँ से था? कौन बोल रहा है ए था? हम तो एनी मैट्रिक्स, मैंने ये नंबर आपसे पूछा है, डोंट यू रिमेम्बर? मैं ये नंबर अपने मन से नहीं चुना हूँ. मतलब कि आप बिल्कुल ये ध्यान रखो कि ए इज नॉट ओनली स्क्वायर मैट्रिक्स इज द लिमिटेशन रिस्ट्रिक्शंस, बट द एलिमेंट इज नॉट फिक्स्ड. यू कैनॉट डिसाइड कि वॉट टू बी टेकन एट द पॉइंट ऑफ एनी रो और कॉलम मैट्रिक्स. ठीक है ना? एनी ऑफ द मैट्रिक्स यू कैन अरेंज इट इन टू सम ऑफ सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक. क्लियर है बच्चों? Yes, sir. मतलब किसी को कोई अगर कंफ्यूजन ना हो तो एक स्टेटमेंट में मुझे मेरी बात दोहरा देगा. देखो, मैसेज में मत लिखो. अगर कोई बच्चा मैसेज में लिखता है, मेरा फोन से भी मैं ज्वाइन हूँ इसलिए मैसेज दिख गया मुझे कि व्हाट इज स्क्यू सिमेट्रिक, तो बच्चों आप पूछो, बिल्कुल ऑडियो ऑन करो, माइक ऑन करो, पूछो कि सर व्हाट इज स्क्यू सिमेट्रिक. स्क्यू सिमेट्रिक मीन्स द ट्रांसपोज ऑफ द मैट्रिक्स. माइक को म्यूट कीजिए बेटा, अगर कुछ बात नहीं कर रहे हैं तो. द ट्रांसपोज ऑफ द मैट्रिक्स इज इक्वल टू नेगेटिव ऑफ द मैट्रिक्स. आप देखो इसको ध्यान से कि मान लो हमने क्यू ये लिया, अब हम क्यू डैश ले रहे हैं, तो क्यू डैश क्या होगा बताएगा कोई बच्चा? 0 1 माइनस 1 0 0 1 माइनस 1 0. अच्छा, ये बताओ कि इससे हम माइनस कॉमन ले लें, सभी से माइनस निकालें, तो अब रिजल्ट क्या आएगा बोलो? 0 तो 0 माइनस 1. यानी इसका रिजल्ट क्या आ गया? माइनस क्यू. तो हम इसे क्या बोल रहे हैं? स्क्यू सिमेट्रिक. क्लियर है? यस सर. लेकिन अगर मैं पी को, अगर मैं पी का ट्रांसपोज दूं तो रिजल्ट क्या आएगा? यहां देखिए पी है ये, तो ये होगा 1. कोई चेंज नहीं आया, यानी आप कह सकते हो कि ये है पी, तो इसे हम कहेंगे सिमेट्रिक.
पी जो है वो क्या है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, और क्यू क्या है, स्क्यू सिमेट्रिक है। क्यू को हम लिख सकते हैं स्क्यू सिमेट्रिक। क्लियर है? चलिए आगे बढ़, आगे बढ़ते हैं। तो अभी हमने यही प्रूव किया है कि कभी भी मैट्रिक्स का जो रिस्ट्रिक्शन है वो स्क्वायर मैट्रिक्स होना चाहिए, और जब कभी भी हम ये सॉल्व करेंगे, समझ गया ना, तो रिजल्ट में हमें क्या मिलेगा, द ओरिजिनल मैट्रिक्स। तो आप एक बात बताओ कि अगर आप इसको एक्सपेंड करो और ऐड करो तो आप देखोगे कि इसके एक्सपेंशन का सिंपल सा रिजल्ट आएगा, हाफ ऑफ ए प्लस हाफ ऑफ ए डैश प्लस हाफ ऑफ ए माइनस हाफ ऑफ ए डैश। क्या होगा रिजल्ट बच्चों बताओ? ए आ जाएगा। तो क्या ए के एलिमेंट को हमें पहले से सोचना होगा या कोई भी एलिमेंट चलेगा? कोई भी एलिमेंट चलेगा। बिल्कुल। तो यहाँ पे आप देखिए कि हियर इज अ क्वेश्चन, ये आपका क्लास वर्क है, खुद से जल्दी से बनाइए आप और देखिए कि क्या आप इसको आराम से बना पा रहे हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है, तो मैं आगे बढ़ूँ। जल्दी इसको आप बनाइए, ओके, जल्दी।